हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम मेरा बाइक का साइलेंसर जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए अभी आ गया हूँ। मैं अभी देखिए उस्मान गैरेज भाई है, उस्मान गैरेज है ये। अभी मैं अभी उसका स्टार्ट हो जाएगा इसको, चलिए दिखाते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स, अपना बाइक का साइलेंसर प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। आज मुझे बहुत खुश लग रही है कि इसलिए कि 100 रुपीज़ में हो गया, लेकिन कोई बोला था 8,000-12,000 रुपया। तो कोई बात नहीं है, 100 रुपीज़ में हो गया, काम खत्म हो गया है, सबसे अच्छी बात है। और वीडियो का अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, और जो हमारे चैनल में नया है प्लीज़ सपोर्ट करते रहिए। और आज का वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो के लिए फिर मिलते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।